स्नोरिंग यानी खर्राटे आज के दौर की एक बड़ी बीमारी बन चुकी है। ये आपकी सेहत की संगीन निशानदेही करती है। ना सिर्फ इतना ही बल्कि आपके साथ सोने वाले साथी को भी इससे खूब परेशानी का सामना करना पड़ता है। इस बीमारी से कैसे बचा जा सकता है, इसका कैसे इलाज किया जा सकता है, ये जानने के लिए मेरी वीडियो को लास्ट तक देखें। मैं हूँ डॉक्टर कैसरा। अस्सलाम वालेकुम। खर्राटे बेसिकली एक खुरदरी या सख्त आवाज़ है जो उस वक़्त पैदा होती है जब हवा गले में मौजूद पीछे की जानिब टिश्यू के अंदर से गुज़रती हैं। ये रिलैक्स टिश्यू होती हैं। जैसे ही हवा इनके अंदर से गुज़रती है तो इसमें वाइब्रेशन से स्नोरिंग पैदा होती है। कॉजेज़ कम घने नरम तालू होने से हवा का जो रास्ता है वो काफ़ी तंग हो जाता है। जिन लोगों का वज़न ज़्यादा होता है तो उनके गले के पीछे वाले हिस्से में जो एक्स्ट्रा टिश्यूज़ होती हैं उनके अंदर एयरवेज़ में काफ़ी ज़्यादा तंगी हो सकती है। इसको कुछ इस तरह से समझा जा सकता है कि ट्रायंगुलर पीस जो टिश्यू के अंदर हैंग हुआ होता है सॉफ्ट पैलेट यूवेला के अंदर, तो उसका साइज़ थोड़ा लंबा हो जाता है जिसकी वजह से एयर फ्लो के अंदर रुकावट पैदा होती है और वाइब्रेशन में इजाफा होता है। यही वाइब्रेशन स्नोरिंग का सबब बनती है। 3 तरह के पिक्चर से हम इसको समझ सकते हैं। एक ऐसा जिसमें टिश्यू का साइज़ नॉर्मल होता है, एयर फ्लो का प्रॉपर रास्ता होता है तो वहाँ पे वाइब्रेशन नहीं पैदा होती, तो स्नोरिंग नहीं होती। इंसान जो भी सांस लेता है वो उसी तरीके से एक प्रॉपर वे से बाहर निकल आता है। वाइब्रेशन न होने की वजह से वो बिल्कुल आम जिस तरह सोना है उस तरीके से वो बग़ैर खर्राटों के सो सकता है। लेकिन जो दूसरे तरीके में है, थोड़ी बहुत रुकावट आ जाने से टिश्यू का साइज़ थोड़ा हेल्दी हो जाने की वजह से वो रास्ता जो एयर पैसेज है उसमें रुकावट की वजह से स्नोरिंग पैदा हो। और तीसरा जो संगीन मसला है, इसमें टोटल ब्लॉकेज हो जाती है, एयर फ्लो को उसका रास्ता नहीं मिलता जिसकी वजह से एक सीरियस इशू OSA ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया में कन्वर्ट हो जाते हैं, जो कि नहायत ही सीरियस इशू होता है। इसमें टिश्यू बिल्कुल टाइट हुई होती हैं तो ब्लॉकेज को खोलने के लिए सिवाय सर्जरी के कोई सलूशन नहीं होता। अब बात करते हैं इलाज की। तो इलाज के लिए हम बहुत सारे गैजेट का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा अगर मेडिसिन की बात की जाए तो स्नोर स्टॉप के नेम से एक स्प्रे आता है। सोने से कुछ देर पहले टॉन्सिल्स के ऊपर या थोरेट के अंदर इसको स्प्रे किया जाता है तो उससे जो एयर पैसेज है वो प्रॉपर हो जाता है और स्नोरिंग जैसी जो वाइब्रेशन है वो पैदा नहीं होती और इंसान खामोशी के साथ सो सकता है। होम्योपैथी के अंदर भी इसकी बहुत सारी मेडिसिन आती हैं जिनके अंदर हम अगर ज़िक्र करें तो नंबर 1 पे आएगी लेमनामाइस 30, हपोजिनम 30, ओपियम 30, पल्सेटिला 30। ये तमाम दर मेडिसन खर्राटों के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव हैं। इसके साथ आपने डॉक्टर रेडवेक के नंबर 14 का इस्तेमाल करवाना है। ये हमारे नर्व सिस्टम और स्लीपलेसनेस को जो कंट्रोल करने में बहुत ही इफ़ेक्टिव है। ख़ासकर ऐसे लोग जो कि डिप्रेशन की वजह से या किसी ज़हनी दबाव की वजह से खर्राटों जैसे मसले मसाइल में फंस जाते हैं, तो जो एक्यूट सिम्टम्स हैं उसको रिजॉल्व करने के लिए मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव है। इसके साथ अगर आप और अच्छा रिज़ल्ट लेना चाहें तो WL-45 का भी इस्तेमाल करवाने से स्नोरिंग जैसी प्रॉब्लम से छुटकारा पाया जा सकता है। इफ़ यू लाइक माई वीडियो प्रेस लाइक एंड सब्सक्राइब बटन।